ये देखो, एग्जॉस्ट लगाने से और ये बड़े बड़े टायर लगाने से क्या नुकसान होता है अभी दिखाया जाता है। ये देखो ध्यान फट गया, ये इसका सिलेंडर फट गया है यहाँ से, ये पूरा चटक गया, क्रैक हो गया पूरा। तो आगे से ऐसा याद रखें कि ना लगाएं, कितना बेकार हो गया। और ये देखो वॉल की हालत देखो, एक तो पूरा क्रैक ही हो गया, बाकी सारे मुड़े पड़े हैं। टाइमिंग चेन की पूरी ऐसी तैसी हो गई है भाई साहब।